नरेंद्र मोदी सव्वासो करोडाचा दिवाळीस देश में 80% हजारचा झंडा 3,500 करोड़ से भी ज्यादा केस है हमारे कोर्ट में पेंडिंग है। लेकिन आज भी जब किसी बात पर विवाद होता है तो आदमी कहता है आई विल सी यू इन कोर्ट। सुनील शेट्टी Take you out, but the question of the origin.